ये ऑटर गर्मी से राहत पाने के लिए पूल में छलांग लगाना चाहता था, मगर जैसे ही उसका पंजा पानी से छुआ तो उसे महसूस हुआ कि यहाँ जरूर कुछ गड़बड़ है। पूरा पूल बर्फ से ढका हुआ था, जबकि छोटू ऑटर अपने नन्हे पंजों से बर्फ तोड़ने की कोशिश करता रहा, लेकिन मोटी बर्फ के आगे वो कुछ नहीं कर पाया। जब मालिक ने ये देखा तो वो अपने ऑटर को परेशान होते सह नहीं पाया। वो तुरंत आगे बढ़ा और पूल की जमी बर्फ को एक लकड़ी की मदद से तोड़ दिया। बर्फ पिघलते ही ऑटर पानी में कूदा, अपना पसंदीदा खाना उठाया, फिर बाहर आकर उसे मजे से खाने लगा। और अगर आपको भी ऑटर पसंद है तो इस वीडियो को एक लाइक जरूर कर देना।